इतना कहाँ लाया है? अरे यार तू वही इनर के ऊपर चड्ढा पहने रहा तो चलो तू बढ़िया कुर्ता पैजामा दिवाई दी। अच्छा तू उसे भरम शुरू कर दिया सारे नहीं तो गिरा दिया। चलो फिटिंग ली है। अरे एक नंबर दिवाई यार। अरे वह क्या कर रहा यार, तू तो पुतला अगले छोड़ा था। अरे यार ये पुतला यही आओ। अरे यार चलो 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 भैया। हाँ भैया। अरे ये हरिया देखो यार वही फंसाओ तू भैया। इनने कहते बढ़िया इनका सैजिया कहीं कुर्ता पैजामा दिखाई दियो। अच्छा ठीक है भैया, दिखाई थी। कहाँ चढ़ गए हो यार? क्या पहले भैया इसे ही लागत है कहीं था यार। मैं आया हो कुर्ता पैजामा लेते, कुर्ता पैजामा कहाँ गए यार? ला दिखा बोल ला दिखा। इलाज कराने के तो खसिया। अरे तोरा झुट्टे पगलान हुई हो तो सही है। वहाँ का यार हार हुई। लड़किन का हुआ वो। लड़किन का हुआ है। लड़किन हाँ। अरे कहाँ जात हो यार? हम जोन पहले ही नहीं ठीक लागत है। अरे आओ ही देखो यार कपड़ा देखो। हेलो अरे तू तो यार यूं छीन रही नहीं छोड़ो तो बट इछन रही का हो पीछे कान का पर यार, यही हरी थर। वो बैठत नहीं खड़ी ही यार। यार लो हां कुर्ता देखा कहाँ गए यार? अभी तक खाते हो तू ना पे लागे हो यार। यार सही लागी तनी हो यार। यार तैयार या पैबो ना। उतरो उतरो यार गिरा दे नहीं। अरे यार अरे यार ये बहुत हरामी है यार। चूतिया अपना खास खास आतंक मचाया, हमें हरामी कहा था। और का हरामी तो पापा। अरे यार पुतला ओ देखो ये कहाँ लाई देखो छोड़ अरे यार नहीं क्या ले आई कुछ खाबो। बहुत बड़ा खिल रहा है बूढ़ा हुआ यार। पकड़ यार। अरे हमारे पुतला वाले क्या अब यह क्यों नहीं आ पाई? अभी हम तुम बोल बतवा लिया जाए, पुलिस सोच समझ लिया जाए, हमारा जीवन साथी बनबो।